देखो भाई, हैदराबादी पुरानी नस्ल है ये। वाइब्रेशन चेक करो खाली। कबूतर का पगला देखो, पड़ देखो, शेप देखो। आजकल के लोग गोल्डन बोल रहे हैं इसको। देखो भाई, गोल्डन ही है, हैदराबादी पुरानी नस्ल है। फोड़ के बना के गोल्डन बोल के। और आँख देखो, आँख का डोरा देखो, पलक देखो इसकी। कौन सी पलक बोलते हो इसको? पर आप बोलो कॉमन में, क्या है क्या नहीं बोलो। सुरमई पलक है। चोंच देखो इसकी। आउट करो, जूम आउट करो। वंदुम वंदुम कुल्लीदुम क्या क्या की बोल ले रहे आजकल। देखो, हैदराबादी पुरानी नस्ल है। छोड़ो।